अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। व्यूवर्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार मीठी सी खीर। आप ईद पर अपने घर में खीर बनाएं और अपनों को खिलाएं। बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से बनाने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने 6 लीटर दूध लिया है और इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है। आप अपनी ज़रूरत और फैमिली मेम्बर्स के मुताबिक दूध की क्वांटिटी घटा या बढ़ा सकते हैं। उसके अलावा व्यूवर्स, मैंने 1.5 ग्लास चावल लिए थे। चावलों को मैंने 4 से 5 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। जब चावल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तो हम इन्हें ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे ताकि ये फिरनी की शक्ल में चावल बारीक बारीक क्रश हो जाए। इस तरह से ये इजीली खीर में मिक्स हो जाते हैं और खीर बहुत स्मूथ सी और बहुत ही अच्छी तैयार होती है। इसके अलावा मैंने इलायची पाउडर लिया है। इलायची के दाने निकाल कर मैंने इनको पाउडर के शेप में तैयार कर लिया है। अब ये इलायची पाउडर मैं खीर में ऐड कर दूँगी और हम दूध को अच्छे से बॉईल कर देंगे। दूध में बॉईल आने के बाद हम इसमें अपने चावलों को ऐड कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि चावलों को हम अच्छे से ब्लेंडर में थोड़ी देर के लिए ब्लेंड कर लिए हैं और ये छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट हो गए हैं। अब मैं इनको खीर में ऐड कर दूँगी। चम्मच चलाते हुए हम अच्छे से चावलों को इसमें मिक्स कर देंगे ताकि चावल अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए और खीर को पकने के लिए रख देंगे। खीर पकाते हुए आप साथ साथ चम्मच चलाते रहिएगा ताकि हमारी खीर नीचे ना लगने पाए और अच्छे से तैयार हो जाए। इसलिए देखिए हमारी खीर थोड़ी थोड़ी थिक होना शुरू हो गई है। अब मैं इसमें एक पैकेट लजीजा खीर मिक्स का ऐड कर रही हूँ। लजीजा खीर मिक्स में इसलिए ऐड कर रही हूँ ताकि इसमें खीर का अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। आप चाहें तो आप इसमें लजीजा खीर मिक्स की जगह केवड़ा भी ऐड कर सकते हैं खुशबू के लिए। खीर मिक्स ऐड करने के बाद आप अच्छे से इसमें चम्मच चलाते जाएं। जब खीर गाढ़ी होना शुरू हो तो आप साथ साथ चम्मच इसमें चलाते रहेंगे वक्फे वक्फे से ताकि खीर हमारी नीचे ना लगने पाए। ये देखिए इस तरीके से हमारी खीर तकरीबन गाढ़ी होना शुरू हो गई है और इसने बबल्स करने शुरू कर दिए हैं। जब खीर बबल्स करने शुरू कर देती है तो इसमें तकरीबन तैयार होने वाली है। बस ये देखिए इस तरीके से आपने खीर में मुसलसल चम्मच चलाते जाना है ताकि खीर आपकी नीचे ना लगने पाए। अगर खीर ज़रा सी भी नीचे लग जाएगी तो इसका सारा टेस्ट ख़राब हो जाएगा और सारी मेहनत भी ख़राब हो जाएगी। अब हमारी खीर तकरीबन तैयार होने वाली है। इसके बबल से हमें अंदाज़ा हो रहा है कि खीर आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी थिक हो चुकी है। अब हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे और इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो मैं इसमें 1 कप चीनी ऐड कर रही हूँ। आप इसमें चीनी अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। जितना आपको मीठा पसंद हो आप इसमें उतनी शुगर ऐड कर लें। 1/2 कप और शुगर ऐड कर लें। आप इसको टेस्ट करके अपने टेस्ट के मुताबिक आप इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं, आपको जितनी भी मीठी चाहिए। तो बस खीर को हम थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि चीनी इसमें अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। चम्मच आपको मुसलसल चलाते रहना है ताकि आपकी खीर नीचे लगे। अगर आपने थोड़ी देर के लिए भी चम्मच ना चलाया और खीर को ऐसे छोड़ दिया तो आपकी खीर नीचे लग सकती है। मीठा ऐड हो जाए तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं आपकी खीर नीचे लगने के और जलने के। इसलिए आप एहतियात करिएगा कि आपने लास्ट में इसमें मुसलसल चम्मच चलाते हैं। बस हमारी खीर ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुकी है। अब ये काफ़ी थिक हो चुकी है। अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूँगी और खीर को ठंडा होने के लिए साइड पे रख दूँगी।